So, in the last lecture, we have discussed about ideal reheat Rankine cycle. And all of you now know what is the basic difference between Rankine cycle and ideal reheat Rankine cycle. And why do we use it? So, Rankine cycle is the very basic cycle which is used in almost all thermal power plants. Right. And why do we reheat it? Just to increase its thermal efficiency. All right. There are many ways to increase the thermal efficiency of a thermal power plant. So if we operate thermal power plant on basic Rankine cycle, then you will get efficiency of around of the order of, you know, 20%, 25%. But if you use reheat Rankine cycle, then efficiency level will go up by, let's say, 10%, 15%. If you do some other, if you take help of some other method, such as there is also a method of regeneration, that it is not in your syllabus, but maybe in the third year you will discuss it. So regeneration is another method by which you can increase the thermal efficiency of a Rankine cycle. So only method which is given in your syllabus is reheat Rankine cycle, which I have taught you. What happens in reheat Rankine cycle? Let me recap it in a short, so that you know you will be able to solve the problem. What happens in Rankine cycle? Can anybody tell me कि आपका जो last lecture का जो interpretation है, अगर आपको याद है, तो can you please tell me जब reheat करते हैं हम तो क्या होता है actual में? Reheat क्या होता है? Reheat Rankine cycle में क्या होता है? ये बताओ. अगर किसी को पता है तो जल्दी आप अपने आप को unmute करो and don't waste time. अगर नहीं पता है तो मैं explain करता हूँ. Is there anybody? All right. So this is our basic Rankine cycle. Please pay your attention to my cursor, laser pointer. So this is your original Rankine cycle. So wherein what do we do? 1-2-2 is a compression process wherein water is pumped into the boiler. And then 2-3, we add heat into the boiler. 2-3, we add heat into the boiler at constant pressure. And from 3, high pressure steam expands onto the turbine and expansion of the steam will occur. 3-4 will be the expansion of the steam. But when you come to the exit of the turbine, there is a possibility of forming a moisture inside the steam. So last part of the turbine might face some liquid particles on blade, turbine blades. So in order to avoid these moisture particles to strike onto the turbine, it is necessary that we reheat the steam and then again strike it on the low turbine. So what do we do here in this diagram? At 3, after boiling process, we send it to high pressure turbine. So this high pressure steam enters into the high pressure turbine wherein it expands, and after expansion, 3-4, after expansion, its quality decreases. Its quality decreases. Quality decreases, which means moisture content in the steam increases. So 3-4 jab uska expansion hota hai, again we send it back. From 4, again we send it back to boiler, which is called reheating. And that low quality steam is reheated in the boiler. Then after reheating, it again attains a temperature, initial temperature, which is the temperature at point 3. So T5 and T3 are almost approximately they are same. So T3 is equal to T5. So after reheating, it attains initial temperature, then but at low pressure. Remember this, temperature is same after reheating, but the pressure is not same. Pressure at point 3 and pressure at point 5 is not same, even though the temperatures at point 3 and 5 are same. So reheating is nothing but bringing the steam at initial temperature at different pressure. So 3-4 will be the expansion, 4-5 will be the reheating, and again 5-6 will be the expansion. So reheated steam is expanded onto the low pressure turbine. That's why the name is given low pressure turbine, and this is high pressure turbine. So high pressure turbine pe jo steam strike karti hai wo high pressure pe hoti hai, low pressure turbine pe jo steam strike karti hai wo hoti hai low pressure pe. So 5-6, uske baad 5-6 jo hota hai wo final expansion hota hai, and at point 6, matlab yahan pe, the steam is now ready to enter into the
condenser. Okay, so once it enters into the condenser, it gets condensed, and that condensed water is pumped with the help of pump in the boiler again to generate steam. So this is how your ideal reheat Rankine cycle works, and it also increases the net work output. It also increases the thermal efficiency of the Rankine cycle. That is what we have discussed so far. Now we will discuss one very important problem on ideal reheat Rankine cycle, which will again give you idea related to your use of steam table. I think this is 600 degrees Celsius. Okay, so take a minute and read out the statement in your mind so that you understand the problem statement. All the problems which I have discussed in thermodynamics are like this only. You will be given the problem statement only, but you may or may not be given the diagrams related to it. So based on the problem, you need to visualize the diagram and draw it in the exam. And once you draw the exam, it will be very easy for you to solve the problem and or to approach the problem. So very basic step which is required to solve thermodynamic problems is to take down the data given first. Once you take down the data given, you can formulate a diagram based on it. And once you formulate a diagram, then you can actually look for the solution. This is the standard procedure you should adopt while solving the thermodynamic problems. Okay, so the problem statement is given like this. Consider a steam power plant operating on the ideal reheat Rankine cycle. Steam enters the high pressure. Steam enters the high pressure turbine at 15 megapascal and 600 degrees Celsius. So steam is entering in a high pressure turbine at 15 megapascal. 15 megapascal pe steam enter kar raha hai. Pressure kitna hai? 15 megapascal. And temperature kitna hai? 600 degrees Celsius hai. Matlab ye to superheated state mein. And is condensed in the condenser at a pressure of 10 kilopascal. To yahan pe jo initial high pressure boiler hai, jo high pressure turbine pe strike kar raha hai steam, uska pressure diya hai, wo hai 15 megapascal, and uska temperature diya hai 600 degrees Celsius. और जो कंडेंसर प्रेशर है मतलब 1-6 आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो कंडेंसर प्रेशर है ये वाला ये 1-6 1 पे भी सेम प्रेशर है 6 पे भी सेम प्रेशर है और ये 3 का प्रेशर दिया है उन्होंने 3 का प्रेशर दिया है 15 मेगापास्कल और 3 का टेम्परेचर दिया है 600 यहाँ पे दिख रहा होगा आपको 3 का टेम्परेचर देखो हॉरिजॉन्टल लाइन देखोगे तो टेम्परेचर मेंशन किया है 600 डिग्री सेल्सियस. So steam entering into the high pressure turbine is given 15 megapascal and 600 degrees Celsius, and condenser pressure is 610 kilopascal. Now what is asked? If the moisture content of the steam at the exit of the low pressure turbine is not to exceed 10.4%, determine the pressure at which steam should be reheated. A very simple question they have asked. Unka requirement kya hai ki moisture content hai at the exit of the low pressure. Exit of the low pressure turbine kaun sa hai? Yahan pe 5 pe टर्बाइन में एंट्री करता है ये स्टीम एंड एग्जिट करता है 6 पॉइंट पे मतलब 5 पे एंट्री कर रहा है यहाँ पे एंड एंट्री एग्जिट कर रहा है 6 पे तो 6 पॉइंट पे जो मॉइस्चर कंटेंट चाहिए उनको वो कितना चाहिए सिर्फ शुड नॉट एक्सीड 10.4% ऐसे बोला तो 10.4% से ज्यादा उनको मॉइस्चर नहीं चाहिए उस पॉइंट पे मतलब क्या ड्राइनेस फ्रैक्शन कितना होना चाहिए कौन बताएगा हाउ मच शुड बी द ड्राइनेस फ्रैक्शन एट 0.4 At 0.6, please tell me. This you should answer. Otherwise, there is no use of taking this, conducting these lectures. Please answer me. Please answer. Guys, moisture content 10.4 से exceed नहीं होना चाहिए. इसका meaning क्या है? मतलब उस point पे dry instruction कितना होना चाहिए?
जो बताएगा वो बंदा स्मार्ट है अभी, क्योंकि अगर उनको पीछे के लेक्चर समझ में आए हैं तो ही शुड बी एबल टू आंसर इट। गाइस प्लीज आंसर यार, यू आर डीमोटिवेटिंग मी बाय नॉट आंसरिंग माय क्वेश्चंस। सर क्वेश्चन पुनः, मॉइस्चर कंटेंट एक्सीड नहीं होना चाहिए 10.4%, इसका मीनिंग क्या है? ड्राइनेस फ्रैक्शन कितना होगा? ड्राइनेस फ्रैक्शन कितना होना चाहिए? 0.9 के आसपास। यस एग्जैक्टली, वेरी नाइस। हु इज दिस? तेजस चटारे सर। वेरी नाइस तेजस। मतलब उन्होंने क्या बोला है कि टरबाइन, लो प्रेशर टरबाइन के एग्जिट में जो मॉइस्चर है इट शुड नॉट एक्सीड 10.4%। मतलब 6 पॉइंट पे मॉइस्चर 10.4% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब क्या, ड्राइनेस जो है स्टीम का वो लगभग 100 - 10.4 जो भी आंसर आएगा, मतलब 90 पॉइंट समवेयर कुछ तो आएगा, 90.6 वगैरह कुछ तो उतना ड्राइनेस फ्रैक्शन होना चाहिए। सिर्फ 10% मॉइस्चर एक्सपेक्टेड है, 10% से ज्यादा नहीं चाहिए उनको, ऐसे बोला है। तो उसके लिए वो अटेंड करने के लिए उन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि डिटरमाइन द प्रेशर एट विच द स्टीम शुड बी रीहीटेड। तो कौन से प्रेशर पे स्टीम को रीहीट करना चाहिए सो दैट द मॉइस्चर विल नॉट एक्सीड 10.4%, ये क्वेश्चन पूछा है। एंड दूसरा बोला है कि थर्मल इफिशियंसी ऑफ द साइकिल कितना होगा, थर्मल इफिशियंसी ऑफ द साइकिल वो भी पूछा है। और अजम्पशन दिया है कुछ, अज्यूम द स्टीम इज रीहीटेड टू द इनलेट टेम्परेचर ऑफ द हाई प्रेशर टर्बाइन। ये अजम्पशन है और ये कभी कभी नहीं दिया जाता है, लेकिन यू नीड टू अज्यूम कि 3 और 5 का टेम्परेचर सेम होगा। उन्होंने क्या बोला, अज्यूम द स्टीम इज रीहीटेड टू द इनलेट टेम्परेचर ऑफ द हाई प्रेशर टर्बाइन। इनलेट टेम्परेचर ऑफ द हाई प्रेशर टर्बाइन कौन सा है, 3.3 पे टेम्परेचर कितना है, 600। तो उन्होंने क्या बोला, रीहीटिंग के बाद भी जो टेम्परेचर मिलने वाला है वो सेम टेम्परेचर है जो हाई प्रेशर टर्बाइन के इनलेट में है। मतलब क्या, 3 और 5 का टेम्परेचर सेम है, ऐसे अज्यूम करने को बोला। इवन इफ दे डू नॉट प्रोवाइड दिस अजम्पशन, यू नीड टू अंडरस्टैंड रीहीट रैंकिन साइकिल में अप्रॉक्सिमेटली लो प्रेशर एंड हाई प्रेशर टर्बाइन का जो इनलेट टेम्परेचर होता है वो सेम होता है। ठीक है, तो उन्होंने अजम्पशन यहाँ पे दिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल अभी प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं हम, आई वॉन्ट एवरीबडीज अटेंशन इन टू दिस प्रॉब्लम बिकॉज आई एम नॉट गोइंग टू टीच यू प्रॉब्लम्स ऑन दिस टॉपिक आफ्टर दिस लेक्चर, ऑलरेडी वी आर वेरी वेरी बिहाइंड। ओके, सो ये लास्ट प्रॉब्लम है जिसमें आपको स्टीम टेबल यूज कैसे करना है समझ में आएगा। ठीक है, यू नीड टू पे अटेंशन केयरफुली। आप अपनी डायरी लेके बैठ सकते हो, नोटबुक लेके बैठ सकते हो, अगर आपको कुछ डाउट है तो वहां पे नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है, तो पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट टास्क होती है कि यार डायग्राम बनाना, तो ऐसा डायग्राम बनाना पड़ेगा आपको। जरूरी नहीं है कि बॉयलर ऐसा दिखता है तो बॉयलर जैसा ही ड्रॉ करना है, एक ऐसा स्क्वायर ड्रॉ कर सकते हो आप, उसको बॉयलर नाम दे सकते हो। ठीक है, एग्जाम में ऐसा नहीं है कि बॉयलर जैसा ही दिखना चाहिए वो, यहाँ पे वो सिर्फ मैंने 3D डायग्राम्स यूज किया है। इसका मीनिंग ये नहीं कि आपको भी 3D डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा एग्जाम। ठीक है, पंप को आप स्टैंडर्ड पंप का एक डायग्राम होता है वो आप पंप का डायग्राम यूज करते हो। देखो पंप नॉर्मली थर्मोडायनामिक्स में ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो इसका आउटलेट ये होगा एंड इनलेट ये होगा ऐसे। ठीक है, तो ये पंप का रिप्रेजेंटेशन है। ऑलराइट, तो यहाँ पे पंप ऐसे दिखाया है, कंडेंसर यहाँ पे है। रीहीट रैंकिन साइकिल में कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, ये सारे कंपोनेंट्स अपने आपको लिखने हैं। ठीक है, ऐसा करोगे तो ये डायग्राम पहले तो ड्रॉ करना है। और नेमिंग जो होता है डायग्राम का वो नॉर्मली हम पंप से स्टार्ट करते हैं। ओके, सो इफ यू पे अटेंशन नाउ आई विल टेल यू हाउ टू नेम दिस डायग्राम। नॉर्मली वी स्टार्ट नेमिंग बिफोर द पंप, सो पंप के पहले का जो नॉमेनक्लेचर होगा, जो नेमिंग होगा वो 1 होगा। 1 to 2 विल बी द कंप्रेशन इन द पंप, 2 to 3 इट विल एंटर इन टू द बॉयलर, 3 to 4 विल बी द हाई प्रेशर टर्बाइन, 4 to 5 रीहीटिंग होगा, 5 to 6 जो होगा वो एक्सपांशन इन द लो प्रेशर टर्बाइन होगा, एंड 6 to 1 विल बी द कंडेंसेशन। ये हमारा नेमिंग होगा। ठीक है, तो ऐसे आपको नाम देना पड़ेगा 1 2 3 4 5 6, एंड बेस्ड ऑन दिस डायग्राम यू शुड बी एबल टू ड्रॉ TS प्लॉट। उसका TS प्लॉट कैसे होगा वो भी ड्रॉ करना पड़ेगा आपको। तो जो भी डेटा दिया है वो लिखो, हाई प्रेशर जो है हाई प्रेशर टर्बाइन का वो है 15 MPa यहाँ पे लिखा है, लो प्रेशर का है 10 kPa यहाँ पे लिखा है, 3 और 5 का टेम्परेचर 600 डिग्री सेल्सियस है वो भी लिखा है। तो जितना भी डेटा दिया है ना वो आपको डायग्राम में
लेके आना है. दिस इज द फर्स्ट टास्क यू नीड टू डू. अभी फर्स्ट टास्क होने के बाद जो लोग डायग्राम ड्रॉ करते हैं उनको 2 मार्क्स मिलते हैं. ठीक है, याद रखना, आपने अगर प्रॉपर डायग्राम कंस्ट्रक्ट किया है तो यू विल गेट 2 मार्क्स, बिकॉज डायग्राम्स, विदाउट डायग्राम्स यू कैन नॉट एक्चुअली सॉल्व द प्रॉब्लम इन थर्मोडायनामिक्स. सो अगर आप कॉपी करते हो किसी का, और ऐसे भी केसेस देखे हैं मैंने, इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, प्रॉब्लम पीछे आगे देख के प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं लेकिन डायग्राम नहीं होता है उनके पास. तो विदाउट डायग्राम्स अगर उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्व किया तो इमीडिएटली मैं उनको 0 मार्क्स देता हूँ, क्योंकि डायग्राम के बिना ये सॉल्व ही नहीं हो सकता प्रॉब्लम. डायग्राम को देखना ही पड़ता है, कितना भी एक्सपर्ट टीचर ना हो उनको पता होना चाहिए कि यार मैं कौन से बेसिस पे कैलकुलेशन कर रहा हूँ. ओके, सो सर हेलो. यस सर, वी हैव टू ड्रॉ बोथ डायग्राम्स, टीएस डायग्राम आल्सो. यस, बिकॉज यू नो टीएस डायग्राम पे ही आपको समझ में आता है कि थर्मल एफिशिएंसी कैसे इंक्रीज होती है, ये सब चीजें वहां से ही आती है. तो विदाउट टीएस डायग्राम एंड विदाउट, देखो टीएस डायग्राम, इस डायग्राम, ये जो डायग्राम है ना 3D डायग्राम, इसके बिना ये टीएस डायग्राम नहीं बनता, क्योंकि ये अगर आपने प्रॉपर नेमिंग किया इसको तभी आप ये टीएस प्लॉट ड्रॉ कर सकते हो. तो दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट्री है. यू शुड नॉट बी लाइक यू नो ड्रॉइंग ओनली वन डायग्राम. सो मेरा आपका आपको सजेशन ये रहेगा कि यू शुड ड्रॉ बोथ डायग्राम्स. और आपको ये भी बताता हूँ कि ऐसा भी कुछ एक रहता है यूनिवर्सिटी में कि देर इज अ चांस फॉर यू टू बी अ टॉपर इन थर्मोडायनामिक्स इन द यूनिवर्सिटी एंड यू आर रिकोगनाइज फॉर इट. यू नो दैट, यू मे नॉट नो इट, बट आई विल टेल यू, अगर आपके बैच में ऐसा कोई स्टूडेंट है जो थर्मोडायनामिक्स में उसको 80 out of 80 marks है और यूनिवर्सिटी में ऐसा बंदा कोई भी नहीं है जिसको 80 marks है, तो यू आर टॉपर इन द यूनिवर्सिटी फॉर दैट वन पर्टिकुलर सब्जेक्ट. यू मे नॉट बी टॉपर इन ओवरऑल यू नो ऑल द सब्जेक्ट्स, बट इन वन सब्जेक्ट यू कैन टॉप. अगर आपका थर्मोडायनामिक सब्जेक्ट फेवरेट है तो यू शुड बी इन द टॉप यूनिवर्सिटी रैंकिंग. ठीक है, तो आपको एक्नोलेज किया जाता है और डिपार्टमेंट में भी आपको एक्नोलेज किया जाता है अगर आप टॉपर हो तो. तो ऐसा एम्बिशन रखो कि यार मुझे यूनिवर्सिटी में टॉप करना है. तो ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यूनिवर्सिटी में टॉप करना है तो आपका जो रिप्रेजेंटेशन है आंसर शीट का वो बहुत ही स्टैंडर्डाइज होना चाहिए. जो लोग कभी कभी मुझे असाइनमेंट सेंड करते हैं ना तो बहुत अच्छे से लिखते हैं. एक दो बच्चे हैं वो बहुत अच्छी तरह से ड्रॉ करते हैं सब और प्रॉपर प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. ठीक है, तो वैसे अगर आप आंसर शीट में भी सॉल्व करोगे तब आप जब जाकर आपको पूरा मार्क्स मिलेगा और यू कैन बी अ टॉपर ऑफ यूनिवर्सिटी. तो उसके लिए अंडरस्टैंडिंग की भी जरूरत है, नॉलेज की भी जरूरत है एंड प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन की भी जरूरत है. ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनको बहुत कुछ आता है, सब आता है, लेकिन क्या करते हैं वो डायग्राम ड्रॉ नहीं करते, दिमाग में कैलकुलेशन करते हैं, फटाफट फटाफट कैलकुलेशन करके आंसर्स आता है उनका. तो आंसर मिलता है उनको, फाइनल आंसर तो करेक्ट है, लेकिन उन्होंने डायग्राम अच्छे से ड्रॉ नहीं किया है, रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं है, उस डायग्राम से कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो उनको 10 में से 8 मार्क्स मिलेंगे या 7 मार्क्स मिलेंगे, 3 मार्क्स ऐसे ही निकल जाते हैं. सो प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन ऑफ डायग्राम इज एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट. ओके, सो डायग्राम्स हो गया हमारा. अभी डायग्राम्स होने के बाद अभी आपको देखना है कि क्या पूछा है. तो पहला उन्होंने ये पूछा है कि प्रेशर एट विच स्टीम शुड बी रीहीटेड. सो कौन से प्रेशर पे स्टीम रीहीट करना चाहिए, मतलब 4 का प्रेशर पूछा है. ये 4 to 5 जो प्रेशर है, प्रेशर लाइन है, इस 4 to 5 में जो रीहीटिंग हो रहा है वो कौन से प्रेशर पे रीहीट होना चाहिए, सो दैट द मॉइस्चर कंटेंट इज 10.4%. तो ये कैसे सॉल्व करना है, सबसे इंपॉर्टेंट टास्क ये. ठीक है, दूसरा क्वेश्चन पूछा है थर्मल एफिशिएंसी ऑफ द साइकिल. दूसरे क्वेश्चन में थर्मल एफिशिएंसी पूछा है, मतलब 1 - Q out by Q in पूछा है. 1 - Q out by Q in पूछा है, मतलब Q out मतलब हीट कितना रिजेक्ट हुआ एंड हीट कितना ऐड हुआ ये फाइंड आउट करना है. और हीट ऐड कितना हुआ ये देखने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, H3 - H2 करना पड़ता है. मतलब बॉयलर में, यहाँ पे देखो बॉयलर में एग्जिट क्या है 3 है, बॉयलर में एंट्री क्या है 2, दोनों का एंथैल्पी डिफरेंस क्या है H3 - H2. यहाँ पे भी हीट ऐड हो रहा है. जो हमारा बेसिक रैंकिन साइकिल होता है यहाँ पे सिर्फ H3 - H2 किया तो हो गया, हीट एडिशन यहीं पे होता है. लेकिन रीहीट में क्या होता है, हाई प्रेशर टर्बाइन के बाद फिर से स्टीम रीहीट होता है, मतलब यहाँ पे भी हीट ऐड हो रहा है 4 and 5 के बीच में. 4 में देखो हीट जो स्टीम जो है वो क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है बॉयलर में एंड 5 में एग्जिट कर रहा है, तो डबल हीटिंग हो रहा है ना यहाँ पे. तो डबल हीटिंग हो रहा है मतलब हीट जो ऐड हो रहा है वो डबल हो रहा है. तो H3 - H2 + H5 - H4 करना पड़ेगा तब जाके आपको टोटल हीट एडिशन मिलेगा. और हीट रिजेक्शन का जो फॉर्मूला है यहाँ पे उसके लिए क्या करना पड़ेगा,
H6 माइनस H1 करना पड़ेगा. कंडेंसर में हम हीट रिजेक्ट करते हैं, तो H6 माइनस H1 मिलेगा हीट रिजेक्टेड. तो इतना सारा डेटा अगर हमें पास है, हमारे पास H1, H2 है, H3 है, H4 है, H5 है, H6 है, H1 है, मतलब लगभग 1, 2, 3, 4, 5, 6 के सारे एंथैल्पीज आपको पता है, तब जाके आप दोनों ये पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो. ठीक है, तो अभी हम देखते हैं कि यार एंथैल्पीज कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं. तो पहले तो पहला क्वेश्चन का के ऊपर फोकस करते हैं. पहला क्वेश्चन क्या है, प्रेशर एट विच स्टीम शुड बी रीहीटेड, इसको देखना है हमको. तो 4 and 5 का प्रेशर देखना है हमको. 3 का प्रेशर उन्होंने दिया है, कितना दिया है, जो डेटा है वो उन्होंने दिया है वो लिखते हैं पहले. 5 का प्रेशर टेम्परेचर दिया है उन्होंने, क्योंकि 3 and 5 का टेम्परेचर सेम है. 3 का टेम्परेचर कितना दिया है उन्होंने, 600 डिग्री सेल्सियस दिया है. प्रेशर कितना, 15 मेगापास्कल. तो T5 600 डिग्री सेल्सियस दिया है, एंड P6 दिया है उन्होंने 610 किलो पास्कल, मतलब कंडेंसर प्रेशर दिया है 10 किलो पास्कल दिया है. अब दूसरी चीज उन्होंने दिया है कि मॉइस्चर इन द लो प्रेशर टर्बाइन एट द एग्जिट ऑफ द लो प्रेशर टर्बाइन शुड नॉट एक्सीड 10.4%. तो इसका मीनिंग क्या हुआ, X6 जो होगा, X6 का वैल्यू होगा ड्राइनेस फ्रैक्शन एट 0.6. X से हम ड्राइनेस फ्रैक्शन डिनोट करते हैं, सबको पता है X से क्या करते हैं, हम ड्राइनेस फ्रैक्शन डिनोट करते हैं. तो लेकिन ये जो ड्राइनेस फ्रैक्शन उन्होंने दिया है, कौन से पॉइंट का दिया है, 6 पॉइंट का. तो X6 का वैल्यू कितना होगा, 100 माइनस 10.4, ये होगा. तो इसका कैलकुलेशन आता है 0.896. मैंने लास्ट टाइम 0.90 वगैरह बोला था, तो 0.89 से एग्जैक्ट वैल्यू है. ठीक है, तो ये 10.4% ये परसेंटेज में रहता है, लेकिन एक्चुअली ड्राइनेस फ्रैक्शन आपको फ्रैक्शन में लिखना होता है. तो X6 कितना होगा, 100 माइनस 10.4 आ जाएगा 89.6. तो अगर उसको फ्रैक्शन में लिखता हो तो 0.896 आएगा. तो X6 का वैल्यू हमको पता है, लेकिन 6 पॉइंट देखो, 6 पॉइंट कहाँ पे है, 6 पॉइंट सैचुरेटेड वेपर कर्व पे नहीं है. तो स्टीम टेबल से डायरेक्टली वैल्यू इसका नहीं मिलेगा हमको. और ऐसे पॉइंट्स के लिए कैसे कैलकुलेशन करना है, लास्ट टाइम ही बताया था मैंने. फॉर एग्जांपल 6 पॉइंट पे एंथैल्पी करना है, तो H इज इक्वल टू HF प्लस X इनटू HFG करना होता है. तो अगर H6 फाइंड आउट करना है, तो H6 इज इक्वल टू HF6 प्लस X6 इंटू HFG6. यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है HF6 प्लस X6 इंटू HFG6, मतलब 6 पॉइंट पे ही सारे पॉइंट फाइंड आउट करने. अगर मुझे 6 पॉइंट पे एंट्रोपी फाइंड आउट करना है, तो S6 इज इक्वल टू SF6 SF एट 0.6 प्लस X6 इंटू SFG एट 6.6. तो ये करना है आपको. ठीक है, तो X6 की वैल्यू हमको पता है 0.896 है. तो कैसे करें, 6 पॉइंट का एंट्रोपी फाइंड आउट कर सकता हूँ क्या मैं, बिल्कुल कर सकता हूँ. तो 6 पॉइंट पे प्रेशर देखो कितना है, 6 पॉइंट पे प्रेशर कितना है, 10 किलो पास्कल है. तो 10 किलो पास्कल पे मुझे SF देखना पड़ेगा, मतलब लिक्विड का एंट्रोपी देखना पड़ेगा. और मुझे ये भी देखना पड़ेगा कि 1 टू 6 में लैटेंट हीट जब ऐड करते हैं तो एंट्रोपी इंक्रीज कितना होगा, मतलब SFG का वैल्यू कितना होगा. तो X6 तो मेरे पास है, तो SF का वैल्यू स्टीम टेबल से मिलेगा, SFG का वैल्यू स्टीम टेबल से मिलेगा. तो एक्चुअल में टोटल एंट्रोपी एट 0.6 जो है मुझे S6 मिलेगा, जब मैं ये लिक्विड का एंट्रोपी एंड वेपर का एंट्रोपी ऐड करूंगा. तो पहले तो देखते हैं 10 किलो पास्कल पे SF कितना है. ठीक है, तो स्टीम टेबल पे जाना पड़ेगा मुझे. वेयर इज माय स्टीम टेबल, देयर वी गो. 10 किलो पास्कल, 10 किलो पास्कल मतलब मेगा पास्कल में कितना होता है, समबडी प्लीज टेल मी, हेल्प मी आउट इन दिस. 10 किलो पास्कल इज हाउ मेनी मेगा पास्कल, डू इट फास्ट. Very simple question I'm asking. कभी मैंने complicated question नहीं पूछा है आपको. 0.01 megapascal, exactly. Very nice. तो 0.01 को देखना पड़ेगा हमको. यहाँ पे देखो 0.03 megapascal है, 0.0 यहाँ पे देखो 0.01 megapascal. ये 0.001 है, तो ये भी नहीं है, ये 0.001 की लाइन है यहाँ. यस,
we have got 0.01 here. Okay, here is actually 0.01. We can approximately consider this as a 0.01099. So, ye 0.01 hai se consider kar sakte hain. So, 0.01 megapascal pe jo unhone SF ka value diya hai, wo dekhte hain. SF kaha hai? Yahan pe. Ye SF hai. So, 0.01 pe dekha jaye to, sorry. 0.01 pe SF hai 0.65173 and SFG has 7.4936. Okay, so 0.6492, dekho wahi value humne likha hai yahan pe, theek hai na, ye dekho 0.6492, 0.896 hamara dryness fraction hai. And 7.4, देखो यहाँ पे लिखा था हमने, SFG का value है 7.49, तो same way मैंने 7.49 यहाँ पे लिखा है, तो अगर calculation करूँगा तो 6 point का entropy जो कि liquid plus vapor region में है, इसका entropy मिलेगा 7.3688 kilojoule per kg kelvin, याद रखना unit entropy का kilojoule per kg kelvin है, अगर आपको entropy का unit याद नहीं आ रहा है, तो steam table पे जाओ, वहाँ पे unit लिखा होता है, but do not write wrong unit of any quantity, any property, ठीक है, ऐसा मत करना, तो steam table allowed रहता है exam hall में, तो exam hall में आप steam table लेके जाओगे, तो अगर आपको किसी unit, किसी की unit याद नहीं आ रही, specific volume की, या फिर entropy की, या फिर enthalpy की, ऐसी कोई भी चीज़ आपको याद नहीं आ रही है, तो immediately steam table में देखो उसका unit क्या है, आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो entropy का unit रहता है kilojoule per kg kelvin, क्योंकि एक Q by T रहता है ना, एंट्रोपी क्या रहता है, Q by T, मैजिक रेशो आपको याद आ रहा होगा, Q by T, तो Q किस में रहता है, हीट किलोजूल पर केजी, डिवाइडेड बाय केल्विन, किलोजूल पर केजी केल्विन, एंड एंथैल्पी जो होता है वो हीट रहता है बेसिकली, हीट कंटेंट, तो वो रहता है किलोजूल पर केजी में, ठीक है, तो H6 आपको सेम वे फाइंड आउट करना है, H6 विल बी इक्वल टू HF6, HF at 0.6 प्लस X6 इनटू HFG at 0.6, तो HF मतलब लिक्विड पार्ट का एंट्रोपी एट 0.6, 6 पॉइंट पे प्रेशर कितना है 10 किलो पास्कल, तो उसी लाइन पे हमको प्रेशर एंथैल्पी भी देखना है, मतलब HF कितना है 192.62 एंड HFG कितना है 2391.6, तो 192 एंड 2391 यहां पे देखो, 192 की जगह यहां पे लिखा है 191.81 एप्रोक्सीमेटली सेम, प्लस 0.896 X6 एंड 2392 हमारा HFG था, तो ये हमने कर दिया, तो टोटल एंथैल्पी एट 0.6 कितना मिला मुझे 2335.1, ये प्रोसीजर सिर्फ उसी के लिए करना है जो पॉइंट जो होता है वो लिक्विड प्लस वेपर रीजन में रहता है, उसी के लिए, एक्स पिक्चर में कब आएगा, जब हमारा पॉइंट जो है जिसका एंथैल्पी और एंट्रोपी हम फाइंड कर रहे हैं वो पॉइंट लिक्विड प्लस वेपर रीजन में होना चाहिए, तभी ये प्रोसीजर अडॉप्ट कर सकते हैं हम, अदरवाइज नहीं, और अगर हमारा पॉइंट सैचुरेशन कर्व पे है, मतलब ये रेड कर्व आपको दिख रहा है, ये पूरा रेड कर्व, अगर रेड कर्व पे कोई पॉइंट है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे सिर्फ एक ही पॉइंट है, वन पॉइंट है, इसका एंथैल्पी एंट्रोपी आपको इजीली एक्स की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, डायरेक्टली आपको स्टीम टेबल में मिलेगा, लेकिन सिर्फ देखना है कि ये सैचुरेटेड लिक्विड वेपर कर्व पे है, लिक्विड कर्व पे है या फिर सैचुरेटेड वेपर कर्व पे है, तो ये वन पॉइंट सैचुरेटेड लिक्विड कर्व पे है, क्रिटिकल पॉइंट यहाँ रहता है, क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट साइड में है सैचुरेटेड लिक्विड कर्व रहता है, यहाँ पे सैचुरेटेड वेपर कर्व होता है राइट साइड में, तो ये वन पॉइंट सैचुरेटेड लिक्विड कर्व पे है, तो वन पॉइंट पे जब एंथैल्पी देखोगे आप, तो ऑब्वियसली आप डायरेक्टली HF देखोगे, ठीक है, और अगर 6 पॉइंट हमारा सैचुरेटेड वेपर कर्व में होता तो एक्स की भी जरूरत नहीं होती हमारी, सिर्फ 6 पॉइंट पे आपको क्या देखना होगा, HG देखना पड़ेगा, मतलब वेपर पॉइंट का एंथैल्पी, आपको समझ में आ रहा होगा अभी धीरे धीरे कि क्या हो रहा है, ठीक है, स्टीम टेबल को कैसे यूज करना है, तो आपने एंट्रोपी फाइंड आउट किया, एंथैल्पी फाइंड आउट किया, अभी आपको सिर्फ इतना पता है कि यार 5 पॉइंट पे प्रेशर कितना है पता नहीं, वही तो हमका हमारा पहला क्वेश्चन है कि प्रेशर एट विच स्टीम शुड बी रीहीटेड, मतलब 4 एंड 5 पे प्रेशर कितना है हमको नहीं पता है, लेकिन टेम्परेचर आपको पता है 5 पॉइंट पे, उसी का यूज करके हम क्या करेंगे अभी प्रेशर फाइंड आउट करेंगे, तो 5 पॉइंट पे प्रेशर कितना है 600 डिग्री सेल्सियस है, एंड आपको ये भी पता है कि S5 इज इक्वल टू S6, क्योंकि ये जो एक्सपांशन प्रोसेस है 5 to 6 जहाँ पे लो प्रेशर टर्बाइन पे एक्सपांशन होता है स्टीम का, ये आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होता है,
जिसमें एंट्रोपी क्या होती है, कांस्टेंट होती है, मतलब 5 का एंट्रोपी इज इक्वल टू 6 का एंट्रोपी होता है। तो S6 तो अपने हमने फाइंड आउट किया है ना यहाँ पे, S6 देखो, S6 हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया है, मतलब S6 का जो वैल्यू होगा, S6 का जो वैल्यू होगा वही हमारा S5 का वैल्यू होगा, S5 का, तो हमको S5 मिल गया है, ठीक है। तो S5 का पता है हमें और T5 का भी पता है, तो अभी स्टीम टेबल में, सुपर हीटेड स्टीम में जाना है हमको, सुपर हीटेड स्टीम में, और देखना, ये बहुत ही क्रिटिकल टास्क है ये देखने के लिए, ठीक है। तो हमको अभी ये देखना है कि 600 डिग्री सेल्सियस पे किस पॉइंट पे, किस प्रेशर पे जो एंट्रोपी जो है वो 7.3688 है, वो पॉइंट ढूंढना है, तब जाके उस पॉइंट पे प्रेशर कितना है वो देखना है। कंफ्यूजन हो रहा होगा तो फिर से बताता हूँ, हमको प्रेशर फाइंड आउट करना है 4 और 5 का, तो हमको दो क्वांटिटी पता है, तीसरी क्वांटिटी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। दो क्वांटिटी कौन सी पता है, टेम्परेचर पता है ना, एंट्रोपी पता है, तो 5 का एंट्रोपी पता है एंड 5 का टेम्परेचर पता है। तो हमको स्टीम टेबल में जाके ऐसा पॉइंट ढूंढना है जहां पे टेम्परेचर 600 डिग्री सेल्सियस होगा एंड एंट्रोपी जो होगी वो 7.3688 होगी, उस पॉइंट पे, उसी लाइन पे प्रेशर जो होगा वो हमारा एक्चुअल में प्रेशर होगा, ठीक है। तो स्टीम टेबल में जाके 600 डिग्री सेल्सियस एंड 7.3688 एंट्रोपी देखनी है हमको। तो 600 अगर सैचुरेटेड कर्व में आप देखोगे 600 टेम्परेचर तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि सैचुरेशन टेबल जो रहता है ना वो 300 के बाद अराउंड क्लोज हो जाता है, 400 तक, देखो 373 पे क्लोज हो गया ये, उसके बाद सैचुरेशन लाइन चेंज हो गया, सुपर हीटेड स्टेबल में जाना पड़ता है हमको। अभी देखो यहाँ पे खत्म हो गया, we have now entered into the super heated table, ठीक है। तो अभी प्रेशर देखो, हमारा प्रेशर कितना है, प्रेशर नहीं देखना है हमको, टेम्परेचर देखना है। तो सारे टेम्परेचर एंड प्रेशर की वैल्यू अभी 0.03 मेगापास्कल, हमको नहीं पता है ना प्रेशर, तो 0.03 मेगापास्कल पे मैंने देखा, तो 600 डिग्री सेल्सियस पे अगर मैं गया, गाइज वेट अ मिनट, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी। तो 600 अगर मैं 0.0, फॉर एग्जाम्पल ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो 0.03 मेगापास्कल पे 600 डिग्री सेल्सियस पे, 600 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे है, तो 600 डिग्री सेल्सियस पे अगर मैं एंट्रोपी देखूंगा, एंट्रोपी कहाँ है, लास्ट कॉलम में है, तो एंट्रोपी देखूंगा तो 9.6 है, मतलब ये तो मैच नहीं हो रहा है, हमारा एंट्रोपी कितना चाहिए, 7.3688 होना चाहिए। तो मुझे ऐसा प्रेशर कॉलम देखना पड़ेगा, तो 0.04 मेगापास्कल तो प्रेशर हो ही नहीं सकता, तो मैं आगे जाऊंगा 0.05 मेगापास्कल पे देखूंगा, 600 डिग्री सेल्सियस पे एंट्रोपी यहाँ पे कितना दिया है, 9.600 डिग्री सेल्सियस पे एंट्रोपी 9.4201, मतलब ये भी नहीं है हमारा एंट्रोपी, 7 पॉइंट होना चाहिए हमारा, 7.36 समथिंग, देन ओनली दैट पॉइंट इज माइन। सो 0.06 मेगापास्कल पे भी नहीं है, आगे जाके देख रहा हूँ मैं, सबकी जगह 9.9 है, तो एंट्रोपी जहाँ पे 7 दिख रहा है ना आपको, सब जगह देखो यहाँ पे एंट्रोपी जो है 8.8.9.9 है, तो ऐसे कॉलम में जाओ जहाँ पे एंट्रोपी आपको 7 पॉइंट में दिखेगा, तो एंट्रोपी 7 पॉइंट में यहाँ पे भी 9 है, ये देखो अभी 7 का सीरीज शुरू हो गया, एंट्रोपी का 7 का सीरीज, ठीक है ना। तो फिर भी देखो एंट्रोपी फिर भी 8 है नीचे, तो ये भी नहीं है हमारा, 600 जहाँ पे टेम्परेचर है वहाँ पे एंट्रोपी जो है वो 7 के लगभग रहे नीचे, तो यहाँ पे भी देखो 8.4 है, तो और नीचे जाना पड़ेगा। अभी प्रेशर कौन से प्रेशर पे आए हैं, 0.5 मेगापास्कल पे आए हैं, और नीचे तो 8 मेगापास्कल का ही सीरीज है ये वहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ पे भी 8 मेगापास्कल, और नीचे गया तो 3-4 मेगापास्कल पे आ गया मैं, अभी पी इज इक्वल टू प्रेशर इज 4 मेगापास्कल, यहाँ पे आता हूँ तो 600 डिग्री सेल्सियस पे मैं देखता हूँ, तो 600 डिग्री सेल्सियस पे नजदीक 7.37 मुझे एंट्रोपी मिल रही है, मतलब यही मेरा पॉइंट है। देखो एंट्रोपी 600 डिग्री सेल्सियस एंड S5 इज इक्वल टू SX, S6, S5 का एंट्रोपी है 7.368, तो जहां पे एंट्रोपी 7.368 है एंड टेम्परेचर 600 डिग्री सेल्सियस है, वही मेरा रीहीट प्रेशर होगा।
तो वहां पे प्रेशर कितना है अभी देखो 7.36 मतलब 7.36 37 ऑलमोस्ट क्लोज है. तो यहाँ पे इस पॉइंट पे प्रेशर देखना पड़ेगा. इस पॉइंट पे प्रेशर कितना है यहाँ पे देखो ये कौन से प्रेशर पे चल रहा है टेबल. ये प्रेशर पे 4 मेगा पास्कल पे प्रेशर पे टेबल चल रहा है. तो 4 मेगा पास्कल मेरा क्या होगा एक्चुअल में प्रेशर होगा. तो समझ में आया ये P5 4 मेगा पास्कल क्यों लिखा है यहाँ पे, क्योंकि स्टीम टेबल से हमने वैल्यू लिया ये, तो 4 मेगा पास्कल हमको मिल गया. देयरफोर यहाँ पे लिखा है देयरफोर स्टीम शुड बी रीहीटेड एट अ प्रेशर ऑफ 4 मेगा पास्कल टू प्रिवेंट मॉइस्चर कंटेंट अबाउट 10.4%. ये आपका पहला आंसर हो गया. यहाँ तक आपको हाफ मार्क्स मिलेंगे, मतलब 5 मार्क्स मिल सकते हैं. अगर ये 10 मार्क्स का क्वेश्चन है यू विल गेट 5 मार्क्स. ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस मोलियर डायग्राम पे भी पूछे जाते हैं. मोलियर डायग्राम कैसे यूज करना है इसका मैंने प्रॉब्लम नहीं लिया, लेकिन एक फ्री टाइम पे मैं एक फ्री टाइम पे मोलियर डायग्राम पे प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ मैं. मोलियर डायग्राम कैसे यूज करना है, मोलियर चार्ट कैसे यूज करना है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है. वो बाद में हम एक लेक्चर में कवर करेंगे, लेकिन आज ये होने के बाद हमारा लेक्चर जो है हमारा जो मॉड्यूल है वो खत्म होने वाला है. ठीक है, तो यहाँ पे P5 मिल गया 4 मेगा पास्कल. अभी उसी पॉइंट पे हमको एंट्रोपी एंथैल्पी भी मिल सकता है 5 पॉइंट के, क्योंकि हमको प्रेशर भी पता है अभी, टेम्परेचर भी पता है, एंट्रोपी भी पता है. तो उसी पॉइंट पे जो एंथैल्पी होगा वही हमारा 5 का एंथैल्पी होगा. तो उसी टेबल में जाओ जहाँ पे हमको 600 डिग्री सेल्सियस पे क्या मिला था. एच का कॉलम क्या है, सेकेंड लास्ट कॉलम है एच का. ठीक है, ये एच का. तो 600 डिग्री सेल्सियस पे एंथैल्पी देखो 3674.9 है. तो 3674.9 यहाँ पे एंथैल्पी देखो. तो फिफ्थ पॉइंट पे मुझे एंथैल्पी मिल गया. मुझे सारे पॉइंट पे एंथैल्पी चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो मेरा काम अभी 5 का हो गया. यहाँ पे 6 का भी एंथैल्पी मिल गया है, 6 का एंथैल्पी मिल गया है, 5 का मिल गया. अभी मेरा काम रहेगा कि 1, 2 and 3, 4 फाइंड आउट करना. 6 and 5 मिल गया है मुझे. ठीक है, अभी स्टेट वन देखो. स्टेट वन क्या है, पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया ना. पहला क्वेश्चन ये था कि कौन से प्रेशर पे रीहीट करना है. प्रेशर मिल गया 4 मेगा पास्कल. दूसरा क्वेश्चन बी क्वेश्चन सॉल्व करना है हमको, थर्मल एफिशिएंसी फाइंड आउट करना है. थर्मल एफिशिएंसी के लिए सारे एंथैल्पीज की जरूरत है 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो P1 = 10 kPa. ये वन पॉइंट पे मुझे क्या दिया है, प्रेशर दिया है 10 kPa. और जब पंप का कैलकुलेशन मैं करता हूँ ना, 1 to 2 प्रोसेस का मैं कैलकुलेशन जब करता हूँ, तो हमेशा याद रखना हमको पंप का वर्क फाइंड आउट करना है तो प्रेशर का डिफरेंस करना है. एंड वन पॉइंट पे जो स्पेसिफिक वॉल्यूम होगा, और स्पेसिफिक वॉल्यूम दो तरह के होते हैं, एक गैस का होता है और एक दूसरा लिक्विड का होता है. ठीक है, जिसको हम एफ से डिनोट करते हैं. मत पता है ना, वी जी जो होता है स्पेसिफिक वॉल्यूम वो गैस का होता है, वी एफ जो होता है वो लिक्विड का होता है. तो वन पॉइंट लिक्विड रीजन पे है या वेपर रीजन पे है, बताओ मुझे फास्ट, डोंट वेस्ट टाइम. वन पॉइंट लिक्विड कर्व पे है या वेपर कर्व पे है. लिक्विड ऑब्वियसली. तो वी जी देखूं या वी एफ. वीजी. क्या बात कर रहे हो यार, लिक्विड पे. वेरी एग्जैक्टली. तो वहां पे मुझे V1 जब मैं देखूंगा ना, तो ऑब्वियसली VF देखूंगा. तो V1 = VF at 10 kPa लिखा है, क्लियर कट. एंड H1 भी जब मैं देखूंगा तो भी HG नहीं लूंगा मैं, HF at 10 kPa लूंगा. ठीक है ना, तो P1 10 kPa है, लेकिन हमारा जो इंटेलिजेंस है ना यही पे काम आता है कि H1 का वैल्यू मैं HG का लूँ या V1 का वैल्यू VG का लूँ या VF का. तो कंफ्यूजन नहीं करना है, वन पॉइंट देखना है कहाँ पे है, सैचुरेटेड लिक्विड कर्व पे है. यहाँ पे आता है आपका इंपॉर्टेंस ऑफ TS प्लॉट. अगर आपके पास TS प्लॉट नहीं होता तो शायद यू मे नॉट बी एबल टू फिगर आउट कि मैं HG लूँ या HF लूँ. सो दैट्स व्हाट आई सेड, बोथ डायग्राम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो एट P1 एट 10 kPa. तो जब पंप वर्क आप फाइंड आउट करोगे ना, तो आपको वॉल्यूम जो है वो लगभग सेम रहता है. 1 to 2 का वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम क्या रहता है, सेम है 1 to 2 का, लगभग चेंज नहीं होता. वाटर जब पंप करते हैं तो वॉल्यूम चेंज होता है क्या, नहीं होता है. आपके घर में जो पंप होता है जिसको आप बिल्डिंग के ऊपर वाटर ट्रांसफर करते हो, ठीक है, तो आप वॉल्यूम कम होता है क्या वाटर का, मोर ऑर लेस सेम रहता है ना वॉल्यूम वाटर का, चेंज नहीं होता है.
लेकिन जब वाटर को आप हीट करते हो, उसको स्टीम बनाते हो, तो वॉल्यूम बढ़ जाता है, तो वॉल्यूम चेंज होता है, तो वॉल्यूम कॉन्स्टेंट रहता है, तो वी वन इज इक्वल टू वी टी रहता है, दैट्स वाई वी वन इंटू प्रेशर डिफरेंस पी टू माइनस पी वन, प्रेशर डिफरेंस रहता है क्योंकि पंप करने के बाद वाटर का जो है प्रेशर बढ़ता है, प्रेशर बढ़ता है इसलिए तो वाटर ऊपर जाता है, ठीक है, तो वी वन इंटू पी टू माइनस पी वन करूंगा तो मुझे पंप वर्क मिलेगा, ठीक है। तो हर जगह हम जब टर्बाइन का वर्क निकालते हैं तो एच थ्री माइनस एच फोर करते हैं, हाई प्रेशर टर्बाइन में कितना वर्क मिला, और लो प्रेशर टर्बाइन में एच फाइव माइनस एच सिक्स करते हैं वर्क फाइंड आउट करने के, लेकिन टर्बाइन पंप में भी हम एच टू माइनस एच वन करते हैं, लेकिन पंप वर्क आपको नॉर्मली इसी फॉर्मूले से सॉल्व करना है, पंप वर्क इज इक्वल टू वी वन इंटू पी टू माइनस पी वन। तो उससे पहले हम एंथैल्पी एंड स्पेसिफिक वॉल्यूम फाइंड आउट करते हैं, तो 10 किलो पास्कल पे आपको देखना पड़ेगा, सैचुरेटेड स्टीम टेबल निकालना पड़ेगा, सैचुरेटेड लाइन वाला, तो वन पॉइंट पे एंथैल्पी डायरेक्ट मिलेगा क्योंकि वो सैचुरेटेड कर्व पे है, एच वन एंड वी वन देखना है। तो 10 किलो पास्कल पे मैं जाता हूँ, फिर से ये सुपर हीटेड स्टेबल है, ऊपर जाता हूँ तो मुझे सैचुरेटेड टेबल मिलेगा, ये मेरा है सैचुरेशन लाइन वाला टेबल, सैचुरेशन लाइन वाले टेबल में मैं गया, वहाँ पे प्रेशर देखना पड़ेगा 10 किलो पास्कल, मतलब पहले वाला 0.01 मेगा पास्कल वाला, तो ये वहाँ पे है, यहाँ पे मुझे एच एफ देखना है, वो है 192, तो 192 मिल गया, 191.81 लगभग वेरी क्लोज, एंड वी वन वी एफ भी देखना है वहाँ पे मुझे, वी एफ कहाँ है, वॉल्यूम यहाँ पे है, तो ये वॉल्यूम रहा हमारा, और वॉल्यूम 0.001010136, तो यहाँ पे देखो 0.001 लिखा है, अप्रोक्सीमेटली वेरी सेम, सो 0.001 मीटर क्यूब पर केजी। तो स्टीम टेबल से हमने ये वैल्यू ले लिया एट 10 किलो पास्कल। तो अभी पी टू आपको पता है क्योंकि 223 जो प्रेशर उन्होंने दिया है हाई प्रेशर टर्बाइन पे एंटर किया वाला स्टीम जो है वो 15 मेगा पास्कल पे, मतलब वो बॉयलर का प्रेशर कितना है 15 मेगा पास्कल, तो 2 का प्रेशर तो मुझे डायरेक्ट नॉर्मली प्रॉब्लम में दिया है, तो पी टू इज इक्वल टू 15 मेगा पास्कल एंड पी वन इज इक्वल टू 10 मेगा पास्कल, ठीक है। तो V1 पता है अभी, P2 पता है, P1 तो पंप वर्क मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ, लेकिन मेक श्योर यू हैव कंसिडर्ड ऑल द क्वांटिटीज इन द सेम यूनिट, यहाँ पे ये प्रेशर मेगा पास्कल में है और दूसरा जो है किलो पास्कल में है, तो दोनों को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, 15 मेगा पास्कल को किलो पास्कल में कन्वर्ट किया तो 15,000 किलो पास्कल आता है, और ये माइनस 10 किलो पास्कल, और V1 जो है 0.00101 है, तो 0.00101 इंटू 15,000 माइनस 10, तो आंसर आएगा 15.14 किलो जूल पर केजी। पंप वर्क कितना मिल रहा है मुझे, 15.14 किलो जूल पर केजी। तो पंप वर्क को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, W पंप इज इक्वल टू एच टू माइनस एच वन, तो एच टू इज इक्वल टू एच वन प्लस W पंप हो जाएगा, तो W पंप जो है वर्क डन बाय द वर्क डिलीवर्ड टू द पंप 15.14 किलो जूल पर केजी है, तो एच टू फाइंड आउट करना है मुझे, तो एच टू इज इक्वल टू एच वन प्लस W पंप हो जाएगा। H1 कितना है हमने फाइंड आउट किया है, यहाँ पे 191.81 है, तो 191.81 प्लस W पंप हमने अभी अभी फाइंड आउट किया है 15.14, तो टोटल मिलेगा मुझे H2 एंथैल्पी एट 0.2, एंथैल्पी एट 0.2 डायरेक्टली नहीं मिल सकता स्टीम टेबल से क्योंकि ये सैचुरेटेड कर्व पे नहीं है, इसलिए हमने पंप का यूज करके वहाँ पे H2 फाइंड आउट किया। सबको समझ में आ रहा होगा, यहाँ पे ये सैचुरेटेड कर्व पे नहीं है, रेड लाइन पे जो भी पॉइंट रहता है उसका ही वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं स्टीम टेबल में इजिली, तो 2 पॉइंट नहीं है स्टीम टेबल पे, सॉरी सैचुरेटेड लिक्विड लाइन पे, तो वो ऊपर है उसके, सो दैट्स व्हाई वी हैव एक्चुअली यूज्ड पंप फॉर्मूला टू फाइंड आउट एच टू। तो एच टू मिल गया, एच वन मिल गया, एच फाइव मिल गया, एच सिक्स मिल गया, तो आपको अभी सिर्फ चाहिए एच थ्री एच फोर, ये दोनों वैल्यू एच थ्री एच फोर मिल गया तो हम थर्मल इफिशियंसी फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी पॉइंट थ्री को देखते हैं, पॉइंट थ्री कहाँ है, पॉइंट थ्री यहाँ पे है, यहाँ पे दिख रहा होगा पॉइंट थ्री का प्रेशर पता है हमको कितना दिया है, 15 मेगा पास्कल दिया है, टेम्परेचर भी पता है हमको 600 डिग्री सेल्सियस दिया है, तो प्रेशर भी पता है टेम्परेचर भी पता है, सुपर हीटेड स्टीम टेबल पे जाओ और सीधा एंथैल्पी एंट्रोपी फाइंड आउट करो क्योंकि ये सुपर हीटेड टेबल का वैल्यू है 15 मेगा पास्कल एंड 600 डिग्री सेल्सियस, जहाँ पे प्रेशर भी दिया होता है टेम्परेचर भी दिया होता है वहाँ पे सुपर हीटेड टेबल में जाके आपको क्वांटिटी ढूंढना पड़ेगा, तो एंथैल्पी एंट्रोपी आपको डायरेक्टली स्टीम टेबल में मिलेगा लेकिन सुपर हीटेड टेबल में मिलेगा, तो 15 मेगा पास्कल के टेबल में जाना पड़ेगा, उसमें 600 डिग्री सेल्सियस के सामने जो एंथैल्पी एंट्रोपी होगा वो नोट डाउन करना पड़ेगा। तो चलो ये तो सैचुरेटेड टेबल है, नीचे जाऊंगा तो मुझे सुपर हीटेड स्टीम टेबल मिल जाएंगे, तो यहाँ से शुरू हुआ, देखो
0.01 मेगापास्कल से हमारा टेबल स्टार्ट होता है, उसके बाद 0.02 मेगापास्कल, उसके बाद 0.03 मेगापास्कल, ऐसे करते करते आपको नीचे जाना है जब तक 15 मेगापास्कल का टेबल ना आए, बहुत नीचे जाना पड़ेगा। ये 3.5 है, ये देखो 5.5 मेगापास्कल। अभी मैं जाऊंगा और नीचे तो 30 मेगापास्कल आया, उसके ऊपर जाना पड़ेगा मुझे वापस, मैं बहुत नीचे आ गया। 18 मेगापास्कल, ये है 16, और ये आ गया 15 मेगापास्कल। तो 15 मेगापास्कल पे 600 डिग्री सेल्सियस भी पता है मुझे, तो 600 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे है, ठीक है ना। तो ये 600, अरे यार सेलेक्ट नहीं हो रहा, ये क्या हो रहा है। तो 600 डिग्री सेल्सियस पे एंथैल्पी का कॉलम यहाँ पे दिया है आपको, ये मुझे सेलेक्ट नहीं हो रहा इसलिए मैं कलर नहीं दे पा रहा हूँ, कुछ तो प्रॉब्लम है शायद। तो आप समझ लो कि 600 पे एंथैल्पी कितना दिया है, 3.3583, 600 पे एंथैल्पी कितना है 3583, तो मैंने लिख लिया यहाँ पे 3583। एंड एंट्रोपी कितना है, एंट्रोपी 6.6796 है, तो 6.6796 एंट्रोपी भी मिल गया, ठीक है। तो 15 मेगापास्कल एंड 600 डिग्री सेल्सियस में एंथैल्पी एंट्रोपी मिल गया। अभी 3 पॉइंट का भी एंथैल्पी मिल गया, हो गया काम। लास्ट पॉइंट बाकी है हमारा, लास्ट पॉइंट कौन सा है, 4 पॉइंट। 4 पॉइंट कहाँ पे है ये देखो, पहले 4 पॉइंट सैचुरेटेड कर्व पे नहीं है, यहाँ पे है सुपर हीटेड रीजन में है। तो 4 पॉइंट पे प्रेशर कितना है, कौन बताएगा 4 पॉइंट पे, और कैसे फाइंड आउट किया था हमने, पहला क्वेश्चन यही तो था कि 4 पॉइंट का प्रेशर कितना था, और वह हमने फाइंड आउट किया था वो था 4 मेगापास्कल। तो P4 is equal to 4 मेगापास्कल है, एंड S4 is equal to S3 है वहां पे, मतलब 3 का एंट्रोपी 4 से इक्वल है क्योंकि ये आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होता है। तो 3 का एंट्रोपी अभी हमने फाइंड आउट किया 6.6796। तो ऐसे टेबल में जाना पड़ेगा जहां पे प्रेशर 4 मेगापास्कल है, प्रेशर 4 मेगापास्कल है, एंड एंट्रोपी 6.6796 है, उस पॉइंट पे एंथैल्पी कितना होगा ये फाइंड आउट करना। तो लास्ट टाइम जो प्रोसीजर किया हमने वही प्रोसीजर करना है। तो 4 मेगापास्कल प्रेशर में जाना पड़ेगा जहां पे एंट्रोपी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, वेट अ मिनट, सॉरी गाइस आई गॉट ए कॉल। सो एट अभी ऐसा टेबल देखना पड़ेगा, 4 मेगापास्कल का टेबल देखना पड़ेगा जिसमें एंट्रोपी कितना होना चाहिए 6.6796, उसके सामने जो एंथैल्पी होगा वो हमारा H4 का एंथैल्पी होगा। तो अभी 4 मेगापास्कल के कॉलम में जाना पड़ेगा, ये 15 में है हम, तो ऊपर जाऊंगा तो 4 आएगा, 1.3, 1.8, 3.4, 5, ये 4 यहाँ पे है, देखो 4 मेगापास्कल पे एंट्रोपी कितनी चाहिए मुझे 6.6796, 6.67 कहाँ दिख रहा है आपके, आपको 6.67, 6.69 है, 6.66 है, तो अप्रोक्सीमेटली ये वैल्यू है। तो वहाँ पे एंथैल्पी कितना दिख रहा है यहाँ पे 3142.6, देखो 3155 है, तो अप्रोक्सीमेटली हमने लिया था इसलिए यहाँ पे एक्चुअल एंथैल्पी कितना होगा 3155.0। तो ये हमारा H4 में मिल गया, तो हमारा काम हो गया है अभी, तो हमने बहुत अच्छा काम कर दिया है। H1, H2, H3, H4, H5, H6 सारे वैल्यूज हमको पता है, अभी सिर्फ कैलकुलेशन करना है। तो टोटल हीट एडेड क्यू इन फाइंड आउट करना है, कहाँ कहाँ हीट एड हुई बॉयलर में पहले एंट्री करते समय, तो 2 to 3 में H3 - H2 करना पड़ेगा, वो के कर लिया। दूसरी रीहीटिंग करते समय हीट ऐड किया था हमने 4 and 5 के बीच में, तो 4 में एंट्री हुआ, 5 में एग्जिट हुआ, तो H5 - H4, तो प्लस H5 - H4 करना पड़ेगा तब जाके मुझे। तो सारे वैल्यू जो हमने फाइंड आउट किए वो माइनस करो प्लस करो, टोटल क्यू हीट एडिशन मिल जाएगा 3896.1 किलो जूल पर केजी। अभी क्यू आउट करना है, तो क्यू आउट कहाँ होता है, कंडेंसर में क्या करते हैं हम, हीट जो है वो रिजेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है H6 - H1, तो H6 - H1
तो H6 का वैल्यू हमको पता है, H1 का भी वैल्यू पता है. इफ यू डू दिस यू विल गेट 2143.3 किलोजूल पर केजी. और थर्मल एफिशिएंसी का फॉर्मूला पता है, 1 क्यू आउट बाय क्यू इन. तो 1 ये जो वैल्यू मिला है हमको वो करोगे तो 100 जो हमको आंसर मिलेगा वो 0.450, और अगर परसेंटेज में करोगे तो 45% थर्मल एफिशिएंसी मिलेगा आपको. सो दिस इज हाउ यू नीड टू डू कैलकुलेशंस ऑन थर्मल एफिशिएंसी. आई होप यू गाइज हैव अंडरस्टूड द प्रॉब्लम. सबको पता, सबको समझ में आया ये मैंने क्या किया? फटाफट आंसर दो, यस नो फास्ट. सब अनम्यूट करो और बोलो अभी. यस सर. आई वांट आंसर फॉर ऑल ऑफ यू. आपका एनर्जी दिखाओ यार कुछ तो. यस यस सर. यस सर. यस सर. वेरी नाइस. यस सर. वेरी नाइस. तो आई होप ऑल ऑफ यू, ये लेक्चर मैं इमीडिएटली अपलोड कर दूंगा गूगल क्लासरूम में, तो आपको अगर फिर से देखना है तो देख सकते हो. बहुत ही डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया. आई डोंट थिंक यू विल गेट एनी सच लेक्चर एक्सप्लेन्ड ऑन एनी अदर प्लेटफॉर्म. तो आपको बहुत ही सिंपल वे में मैंने एक्सप्लेन किया है पूरा स्टीम टेबल कैसे दिखना है और सब ये सारी चीजें. ठीक है. सो वेट फॉर 1 मिनट, एक स्क्रीनशॉट ले लो अटेंडेंस का, उसके बाद मुझे 2 मिनट कुछ एक्सप्लेन करना है, उसके बाद हम क्लोज करते हैं. ओके, लेट अस जस्ट वेट. Had somebody taken down the attendance? Guys, are you listening to me? Yes, sir. Okay. So you have taken down the attendance, and then don't leave the class. One last topic I want to discuss, and ye module finish ho jayega. So what is mean temperature of heat addition? Ye dekhte hain. 2 minute ka class hai sir. ठीक है. तो मेन टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन ये होता है कि आपको ये तो पता है कि यार आप लो टेम्परेचर पे जब हीट ऐड करते हो तो एंट्रोपी क्या था हमारा? एंट्रोपी जब हमने पढ़ा तो क्या होता, एंट्रोपी का फॉर्मूला क्या देखा था हमने? एस एंट्रोपी इज नथिंग बट एक मैजिक रेशो था, क्यू बाई टी ये देखा था हमने. तो एंट्रोपी जितना ज्यादा रहेगा उतना हमने क्या बोला था, लॉस जो है वो बहुत ज्यादा रहेगा, उसका एफिशियंसी बहुत कम हो जाएगा. तो एंट्रोपी ज्यादा मतलब लॉस बहुत ज्यादा, एंट्रोपी कम मतलब लॉस बहुत कम, ये तो हमने सीखा था. ठीक है. तो जब मैं हीट ऐड करता हूँ लो टेम्परेचर पे जब मैं हीट ऐड करता हूँ तो एंट्रोपी का वैल्यू जो है वो बढ़ता है. सो दैट्स वाई आपका एंट्रोपी इंक्रीज होता है और आपको इफिशियंसी बहुत कम मिलता है. एंट्रोपी अगर मैं सेम प्रोसेस करता हूँ, हीट में ऐड करता हूँ एट वेरी हाई टेम्परेचर, मतलब टी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, टी इंक्रीजेस, डिनोमिनेटर का पैरामीटर बढ़ गया, मतलब एंट्रोपी क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी, एंट्रोपी घटेगी. तो एंट्रोपी घटेगी तो हमारा जो एफिशिएंसी है वो बहुत ज्यादा मिलेगा. सो एंट्रोपी इज लेस व्हेन द हीट इज एडेड एट अ वेरी हाई टेम्परेचर. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है थर्मल पावर प्लांट में कि हीट जो हम ऐड कर रहे हैं बॉयलर में वो ज्यादा टेम्परेचर पे ऐड करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि उसको लो टेम्परेचर पे ऐड करें. ठीक है. तो हाई टेम्परेचर पे जितना ज्यादा आप ऐड करोगे उतना हमारे लिए बेनिफिशियल होता है. तो वही होता है मीन टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन की एवरेज टेम्परेचर क्या है हमारे पूरे साइकिल में. आप अगर देखो 2 to 3 में हम क्या करते हैं, ये 2 to 3 पूरा जो है ये बॉयलर का हीट एडिशन प्रोसेस है. ठीक है. तो 2 to 3 में हम क्या कर रहे हैं, हीट ऐड कर रहे हैं, लेकिन एक कॉन्स्टेंट टेम्परेचर है क्या यहाँ पे, जो है 2 टेम्परेचर पे हीट ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे और अलग टेम्परेचर यहाँ पे हीट ऐड हो रही है, यहाँ पे तो वेरी हाई टेम्परेचर पे हीट ऐड हो रही है. तो देखो कॉन्स्टेंटली डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे हम हीट ऐड कर रहे हैं लेकिन प्रेशर कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट प्रेशर पे हीट ऐड कर रहे हैं लेकिन टेम्परेचर जो है हीट एडिशन का वो सेम नहीं है, यहाँ पे बहुत कम है, यहाँ पे बहुत ज्यादा है, तो अलग अलग है. तो एक ऐसा टेम्परेचर हम लेते हैं जो फाइंड आउट करता है कि एवरेज क्या है, कौन से एवरेज टेम्परेचर पे. अगर मैं बोलूँ कि सर ये बॉयलर में है ना, किसी ने, मैं बॉयलर का ऑपरेशन का मैनेजर हूं और किसी ने मुझे पूछा यार इस बॉयलर में कौन से एवरेज टेम्परेचर पे हीट ऐड होती है ये बताओ मुझे, तो मुझे बताना पड़ेगा अगर T3 है वो 600 डिग्री सेल्सियस पे है और T2 है वो 100 या 200 डिग्री सेल्सियस पे है,
तो मैं कैसे बताऊं कि यार कौन से टेम्परेचर पे हीट ऐड होती है, तो 200 से लेके 600 तक होती है, ऐसा नहीं बोल सकता ना। तो एवरेज टेम्परेचर क्या है? तो सर मैं बोल सकता हूँ कि ऑन एन एवरेज सर 300 पे हीट ऐड होती है, ऐसे मैं बोल सकता हूँ। सो दैट इज व्हाट द एवरेज टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन, कि कौन से एवरेज टेम्परेचर पे हीट ऐड हो रही है सिस्टम में। और जो एवरेज टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन जितना ज्यादा रहेगा, उतना जो पावर प्लांट का इफिशियंसी होगा वो ज्यादा होगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं मार्क्स का बताता हूँ आपको। आपको सारे सब्जेक्ट में है ना डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स यू गेट। फिजिक्स यू गेट यू नो अराउंड 70 मार्क्स, केमिस्ट्री यू गॉट अराउंड 75, एंड मैथमेटिक्स यू गॉट अराउंड 45। तो आपको जो परसेंटेज मिलता है वो लेट से 75% मिल गया। तो ऐसा तो नहीं है ना कि सारे सब्जेक्ट में आपको 75 मार्क्स है, अलग अलग मार्क्स यू गॉट, बट परसेंटेज अगर मैं पूछता हूँ तो वो एवरेज होता है सारे मार्क्स का। सेम वे यहाँ पे मीन टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन यही होता है कि कौन से टेम्परेचर पे हम हीट ऐड कर रहे हैं। और इतना याद रखो कि मीन टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन जितना ज्यादा होगा उतना पावर प्लांट बेनिफिशियरी होगा, उसमें जो इफिशियंसी होगा वो ज्यादा होगा। दैट्स व्हाट आई वांटेड टू टीच, मीन टेम्परेचर ऑफ हीट एडिशन। दिस वॉज द लास्ट टॉपिक इन फोर्थ मॉड्यूल, और इस मॉड्यूल से हमारा ये पूरा, इस टॉपिक से हमारा ये पूरा मॉड्यूल खत्म होता है। एंड अगेन आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीक विथ डिफरेंट मॉड्यूल, विथ फिफ्थ मॉड्यूल। तो मेरा टारगेट ये है कि 15 नवंबर तक हमारा सिलेबस खत्म हो जाएगा, अगर मैं थोड़ा सा गियर अप करता हूँ तो। सो मे बी बाय द एंड ऑफ दिस मंथ आई विल बी फिनिशिंग द फिफ्थ मॉड्यूल, एंड देन इन द नवंबर अप टू 15th ऑफ नवंबर आई विल फिनिश अप माय सिलेबस। सो डोंट वरी अबाउट द सिलेबस, जस्ट कीप डूइंग स्टडी। सो गाइज सी यू अगेन इन द नेक्स्ट वीक। I am leaving the meeting now.